बलरामपुर जिले के जगमनपुर क्षेत्र और आसपास के गांवों में इन दिनों सर्दी, खांसी, गले में दर्द और बुखार की समस्या तेजी से फैल रही है। वहीं क्षेत्र के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में प्रतिदिन मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है। यह मौसमी संक्रमण भले ही सामान्य प्रतीत होता हो, लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि समय पर इलाज ना होने पर यह गंभीर रूप ले सकता है। स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टर और चिकित्सा कर्मी दिन रात मरीजों की सेवा में जुटे हुए हैं। अस्पताल में 24 घंटे आपातकालीन और चिकित्सा सुविधा उपलब्ध है और आने वाले मरीजों को तुरंत ही प्राथमिक इलाज, दवाइयां और चिकित्सीय सलाह दी जा रही है। ठीक है तो करते हैं बाबू, ठीक करते हैं ना। हाँ नरबड़िया सर अच्छा काम करते हैं। आप हम यहाँ नहीं करौले, हम यहाँ यही करेला। ठीक है, तो हमेशा आते रहते हैं जामनपुर हॉस्पिटल। हाँ हम कब उसने वजह बोला देगा। हॉस्पिटल का ओपीडी टाइमिंग सुबह 10 बजे से 5 बजे तक, शाम 5 बजे तक। और उसमें जो ओपीडी के चिकित्सक हैं, लैब टेक्नीशियन हैं, ऑफिस स्टाफ है, वो सभी उपलब्ध रहते हैं। इसके अलावा राउंड द क्लॉक 24/7 और एक नर्सिंग स्टाफ का ड्यूटी रहती है, जो आकस्मिक केस जैसे डिलीवरी हुआ, रोड एक्सीडेंट हुए, जहर खाए हुए या स्नैक लाइट, उन सब के लिए देखते हैं। और जो डिलीवरी है वो उसको संपन्न कराने के लिए स्टाफ नर्स कराते हैं। जरूरत पड़ती है तो ऑन कॉल में मैं और मिस्टर रोशन साहू आ रहे हैं हमारे, हम ऑन कॉल उपलब्ध रहते हैं। ओपीडी टाइम 5 बजे के बाद सुबह 10 बजे तक।